नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल इंदौरी मनोरंजन पर। और आज हम आए हैं इंदौर के चिड़ियाघर, जहां पर पहले से काफ़ी सारा डेवलपमेंट हो चुका है। तो चलिए अंदर चल के आपको दिखाते हैं कि क्या क्या चेंजेस हुए। तो चलिए चलते हैं। तो फाइनली दोस्तों हम लोग पूरा जू घूम कर आ चुके हैं और काफ़ी बढ़िया डेवलपमेंट हुआ है पहले के कंपेयर में यहाँ पर। और यहाँ पे जो स्नैक हाउस ओपन हुआ है वहाँ पे अलग अलग टाइप के जो प्रजातियाँ हैं सांपों की वो रखी गई है, तो आप आकर यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि काफ़ी मज़ा आया है, काफ़ी नया हो चुका है। तो मैं आपसे सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप भी यहाँ आएँ और इन्जॉय करें। तो यही कंप्लीट होता है आज का हमारा ये ब्लॉग। तो आपको हमारा ब्लॉग कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके बताएं। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि जल्द से जल्द यहाँ आने का प्लान कर सकें और आप इस नए नवेले जू को, जो कि थोड़ी बहुत चीज़ें जो नई हुई हैं, उसका एंजॉयमेंट कर सकें। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।